तो हेलो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं बेचारा रेस में हाथी लेके आया और टूटा फूटा और ये अच्छा इसका हाथी है कुत्ता का भाई। तभी इसी बीच दोनों का रेस चलते हैं। आप लोग देख सकते हैं कुत्ता का हाथी कितना ही सुंदर है और बिल्ली का हाथी पूरा टूट गया है भाई। तभी बिल्ली रो रही है, बेचारा फुट फुट के रो रही है और सबको उठा के अपना घर ले जा रहा है। पाना रेंच लेके इसको वेल्डिंग करके कुछ कर रहा है भाई, आप लोग देख सकते हैं। तभी सीजन 2 में आ गए हैं एलिफेंट रेस में और बहुत ही बेहतरीन इसका एलिफेंट है और फिर से रेस में भागता है और इस बार वो जीत सकता है। लेकिन उससे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करके फीडबैक मिल जाए ताकि